किलो का आ नहीं पाएंगे। वो आएगी उसमें घर के लोग बैठेंगे। अभी इसका यहाँ पे एक राउंड हो गया, एक और लगाएगा बस छोड़ देंगे। एक और छोड़ दो, एक लास्ट राउंड, 2 राउंड लगाती हूँ। गड़बड़ हो जाएगी। नेक्स्ट व्हाट ऊपर आके तो मार नहीं देगी, हम दबा देंगे। पापा अपनी टिकट फेंक तुम्हारी तो है टिकट किसी ने है वो है उसके सच में है इसके अंदर। अब फाइनली 2 राउंड हो गए इसके। फिर वो अपना बोटिंग के बाद हमें घर ही जाना पड़ जाएगा। बैठेंगे घर के पास। एक और आ गई है, इसका तो एक ही रंग है, इसका भी एक ही रंग। अब ये टिप्पू सुल्तान, टिप्पू 12 लोग ही बैठेंगे, मैं फिट आ जाऊंगी। इतने लोग बैठते हैं मेरे जितने। आ गए तो बाबा इस वाले में आ जाओगे। मैंने काउंट भी कर लिया। चलो अरे मालिक बड़ा चलने लगी तो मजा आ रही है। भाई फिर मजा नहीं बैठे और तो ऐसा करता ही रही है। हाँ पानी इधर देखो, मजा